Lord Jesus Christ is coming back. The Bible says the one who believes in the Lord, believe that Jesus Christ died for him and risen after 3 days. Surely, surely, God will forgive them. परमेश्वर का वचन बताता है कि प्रभु यीशु मसीह वापस आ रहे हैं, जो हम सब के लिए क्रूस पर मरे और तीसरे दिन जी उठे। परमेश्वर का वचन बताता है कि हर एक मनुष्य पापी है, सब ने पाप किया और सबके पापों की सजा प्रभु यीशु मसीह ने अपने ऊपर ले ली। अगर कोई ऐसा विश्वास करता है कि मुझ पापी के लिए प्रभु यीशु मसीह क्रूस पर मरे और तीसरे दिन वो मुर्दों में से जिंदा हो गए, निश्चित रूप से परमेश्वर उसके पापों को क्षमा करेंगे।